everyone. My name is Shubham Singhania and I am your mentor for UGC NET Paper 1, Paper 2 Commerce and Management. तो जैसे ही आप एग्जाम की प्रिपरेशन शुरू करते हैं, आपके दिमाग में पहला सवाल यह आता है कि सर प्रिपरेशन स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए, किस तरीके से हमें पेपर 1 की तैयारी करनी है। सो मैं तो आपको स्ट्रैटेजी बताता ही रहता हूँ, बट टुडे आई हैव अ वेरी वेरी स्पेशल गेस्ट। ही इज मिस्टर अपूर्व शाही। ही हैज क्वालिफाइड नॉट जस्ट 1, 2 or 3, ही हैज क्वालिफाइड 15 स्टेट एलिजिबिलिटी टेस्ट फॉर वेरियस स्टेट्स। सो टुडे ही इज गोइंग टू शेयर हिज डिटेल्ड पेपर 1 स्ट्रैटेजी की, किस तरीके से इन्होंने पेपर 1 की तैयारी करी। एंड आई एम वेरी श्योर कि अगर आप सिस्टमैटिकली जो भी ये बता रहे हैं उसको सिस्टमैटिकली फॉलो करते हैं, सिंसियरली फॉलो करते हैं, देन डेफिनेटली यू आर गोइंग टू स्कोर वेरी गुड मार्क्स इन पेपर 1। आई थिंक 15 सेट एग्जामिनेशन क्रैक करना कोई मजाक बात नहीं है, कोई हल्की बात नहीं है। तो डेफिनेटली इनकी जो स्ट्रैटेजी होगी उसमें जरूर कुछ दम होगा, उसमें जरूर कुछ स्ट्रेंथ होगी, तभी ये पेपर 1 के दम से इतने सारे सेट एग्जाम्स क्वालिफाई कर पाए। सो नाउ आई विल हैंड over the mic to Apoorv and I'm very sure that it's going to be a wonderful learning experience for all of you. ठीक है? Hello everyone, my name is Apoorv Shahi. I'm one of the students for Anujendra classes for NET, SET and JRDF examination. And let me give you a very brief introduction about myself. My initial schooling is from my hometown, that is in Bihar. And after that, for my 12th, I moved to Shantiniketan. And then for the graduation and for the post-graduation, I've done in English Literature from Banaras Hindu University. After that, for my PhD, I've been currently enrolled as a full-time PhD research scholar in Jivaji University, Gwalior. And in this lecture, we are going to discuss about what are the key important aspects that you have to keep in mind while preparing for paper 1. So I'll be discussing all those important topics, be it from teaching aptitude, be it from research aptitude, or be it from data interpretation, logical reasoning, Indian logic, people development environment, all those things we'll be discussing in detail. And we'll try to discuss about all those things that you have to keep in mind in the last phase of your, exam strategy, and when the exams are approaching so near. So what things that you have to do, and you have to stay away from what are the things so that you don't get jumbled up and you don't get panicked out. I'll be discussing about that. So, I'll like to put about few things to keep in mind. Like if we talk about teaching aptitude, let me give you a very in-depth about teaching aptitude. In the previous versions of the CBSE NET examination, when the NET examination was conducted by CBSE, उस वक्त ज़्यादातर teaching aptitude में questions काफ़ी straightforward होते थे. They give you a very simple examples about classroom management and all those kind of things. But now they have been asking from teaching methodology. And what does teaching methodology comes into? They talk about, behaviorism, they talk about B.F. Skinner, they talk about John Dewey. At the same time, they also discuss about what are the implementable questions that you have to keep in mind, when trying to attempt those questions. I'll give you any, personal experience when it comes to teaching aptitude is that whenever you're trying to attempt for the questions in teaching aptitude, one thing that you have to keep in mind, always kept your teacher as an ideal, point of view or a referential view while attempting those questions. Because most of the times when the questions are asked from classroom management, जब classroom management से questions आते हैं या फिर curriculum से आते हैं या syllabus से आते हैं, तो आपको एक चीज़ जो हमेशा ध्यान में रखना है, that what an ideal teacher should do in that scenario, and आपको उस मुताबिक ही answers को attempt करने हैं. Coming to the second thing, that is what is syllabus and curriculum. Like most of the times the student do get confused, what is the difference between syllabus and curriculum. So you have to be very crystal clear about your basic concepts. Ek curriculum ka implementation kahan hota hai, iske alawa syllabus ko kis perspective se dekha ja sakta hai. Apart from that, most of the times the questions are asked regarding revision of syllabus or from Indian education policies. If we talk about few major Indian education policies, then सबसे important जो आपको ध्यान में रखने हैं वो है आपको obviously Mudaliar Commission, Indian Education Commission, then Radhakrishnan Commission, then obviously New Education Policy, then you always have to keep in mind about Jaspal Committee, and obviously apart from that you also have to have a very glimpse or very brief glimpse about all those things that are considered as a pre-independence educational movement. Like if we talk about the three iconic universities that were established after the revolt of 1857, it was University of Madras, University of Bombay and University of Calcutta. It was established after 1857. So all those pre and post-independence education policies, isko bhi aapko padhke jana hai. Teaching aptitude mein aur kuch questions kaise ban sakte hain? Teaching aptitude mein zyada questions jo bante hain, wo aapko आपके मैनेजमेंट इश्यूज से भी आते हैं और इवैल्यूएशन से भी आते हैं. लाइक इवैल्यूएशन के बारे में बात किया जाए, देन ऑब्वियसली द मोस्ट बेसिक टाइप ऑफ क्वेश्चन इज व्हाट आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ असेसमेंट.
is it formative assessment, summative assessment. So aapko assessment se bhi dhyan mein rakhna hai. If we talk about assessment, then what is the difference between evaluation and assessment? तो काफ़ी जो आपको कॉन्ट्रोडक्टरी सिमिलर वर्ड्स होंगे, इसको जनरलाइज नहीं करना है. इसको आपको ध्यान में रखना है कि ये क्वेश्चंस किस तरीके से पूछे जाते हैं, इसका क्या एक इंडिविजुअल मीनिंग है विच दे कन्वे, एंड देर आर टेक्निकल टर्म्स. सो यू डोंट यू नो ट्राई टू मिंगल अप ऑल दोस यू नो सिमिलर लुकिंग वर्ड्स इनटू अ वन सिंगल माइंड फ्रेम. उसके अगर इवैल्यूएशन एंड असेसमेंट के बारे में बात किया जा रहा है, देन इवैल्यूएशन इज फॉर डिफरेंट एंड असेसमेंट इज समथिंग वेरी डिफरेंट थिंग. Some few other questions that can be asked is from continuous and comprehensive evaluation, that is CCE. You know, recently those who are from CBSE, they know, they must be knowing that usne continuous and comprehensive evaluation evaluate kiya hai. Continuous and comprehensive evaluation ke kya benefits hain, kya advantages hain, kya disadvantages hain, ye aapko dhyan mein rakhne hain. Iske alawa aapko aur jo important cheez jo dhyan mein rakhna hai, that is mutual cohesion ya compactness classroom management kaise ek ideal teacher manage karta hai, that also you have to keep in mind. वो कैसे होगा, बिकॉज इंडिया इज अ वेरी डाइवर्स हेट्रोजेनस सोसाइटी. सो एज एन आइडियल टीचर व्हेन यू अप्रोच इनटू अ क्लास और एज अ प्रोफेसर व्हेन यू एंटर इनटू अ क्लास, डिफरेंट स्टूडेंट्स आर फ्रॉम डिफरेंट एजुकेशनल बैकग्राउंड एंड यू जस्ट कांट सेग्रीगेट वन फ्रॉम द अदर. सो आपको एज अ यूनिफाइड होल कैसे लेके चल रहे हैं, तो ये भी चीज़ आपको ध्यान में रखनी होगी. दीज आर सम ऑफ द बेसिक थिंग्स दैट यू हैव टू कीप इन माइंड व्हाइल अटेम्प्टिंग फॉर द टॉपिक्स दैट आर टीचिंग एप्टीट्यूड. इसके इर्द गिर्द ही क्वेश्चन ज़्यादातर आते हैं. इसके अलावा टीचिंग एप्टीट्यूड में और भी क्वेश्चन जो आते हैं, वो आपको ज़्यादातर होते हैं वो यू नो अप्लाइड बेस्ड होते हैं. जैसे कि अगर यू नो सिलेबस में रिवीजन किया जा रहा है, या फिर इफ़ यू टॉक अबाउट यू नो अ टीचर्स यू नो शुड बी व्हाट इज द आइडियल क्वालिटी दैट यू फाइंड इन अ टीचर, वेदर इट इज़ अबाउट सब्जेक्ट नॉलेज, वेदर इट इज़ अबाउट यू नो अ डायलॉग और मोर लाइक यू नो इनफॉर्मल मोड ऑफ कम्युनिकेशन दैट ही मेंटेन्स बिटवीन अ स्टूडेंट एंड एज अ टीचर, और ही मेंटेन स्ट्रिक्ट डिसिप्लिन. सो दीज काइंड ऑफ क्लीशे क्वेश्चंस भी कभी कभार आ जाते हैं. सो आपको वैसे सिनेरियो में एक चीज़ हमेशा ध्यान में रखना है, दैट व्हेनेवर यू अटेम्प्ट दोज क्वेश्चंस, ऑलवेज कीप इन माइंड दैट हाउ अ गुड आइडियल टीचर विल रिस्पॉन्ड अंडर सच सिनेरियो. नॉट जस्ट यू नो ज़्यादातर बच्चे गलती क्या करते हैं कि वो अपनी लाइफ एक्सपीरियंस में उनके टीचर कैसा करते हैं वो वैसे आंसर करते हैं. नो, हाउ एन आइडियल टीचर शुड रिस्पॉन्ड इन टू दैट केस. कमिंग टू द नेक्स्ट थिंग, दैट इज रिसर्च एप्टीट्यूड. रिसर्च एप्टीट्यूड में कैसे करेंगे? रिसर्च एप्टीट्यूड काफ़ी वास्ट है एंड इट इज़ वन ऑफ द मेजर ड्रॉबैक, बिकॉज मोस्ट ऑफ द टाइम्स स्टूडेंट आर अपेयरिंग फॉर द नेट एंड ज्यूरी एग्जामिनेशन, दे हैवंट स्टडीड अबाउट रिसर्च एप्टीट्यूड दैट यू विल लेटर स्टडी यू नो इन योर प्री पी एच डी कोर्स वर्क. तो प्री पी एच डी कोर्स वर्क में उसको कैसे इंडल्ज किया जाए, उसको किस तरीके से इनकलकेट किया जाता है, इसके बारे में हम लोग जो है यू नो नेट के पेपर वन में रिसर्च एप्टीट्यूड से क्वेश्चन आते हैं. रिसर्च एप्टीट्यूड में बहुत सारी चीज़ होते हैं, जैसे कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ रिसर्च. कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ रिसर्च में अगर हम बात करें तो एक्यूरेसी, रिलायबिलिटी, वैलिडिटी, जनरलाइजेबिलिटी, इसके बारे में बात करते हैं. तो आपको वैलिडिटी, एक्यूरेसी या आपको इन सब टर्म्स को जनरलाइज नहीं करना है. ये दीज आर डिफरेंट टर्म्स, व्हाट इज़ वैलिड, व्हाट इज़ एक्यूरेट, व्हाट इज़ रिलायबल. इसके अलावा डिफरेंट टाइप्स ऑफ रिसर्च, जैसे कि काफ़ी क्लीशे एक चीज़ आता है दैट व्हाट इज़ फंडामेंटल रिसर्च एंड व्हाट इज़ अप्लाइड रिसर्च, व्हाट इज़ एक्शन रिसर्च, यू नो, एंड डिफरेंट टाइप्स ऑफ सर्वेज जो हम लोग करते हैं. इसके अलावा एक्सपेरिमेंटल रिसर्च में क्या होता है, व्हाट इज़ द रूल ऑफ वेरिएबल इन दैट, what are the different types of hypothesis, what is the use of null hypothesis into that. So null hypothesis ko bhi kaise use karna hai iske bare mein, alternate hypothesis kya hai iske bare mein aapko janna hai. Iske alawa jo aapko research aptitude mein ek cheez dhyan mein rakhna hai, that is you know the rules of two different contradictory types of research that you do for a particular kind of topic. Like if we are trying to solve an immediate problem, whether it should be a fundamental research or an action research, whether it should be applied research or some kind of survey kind of methodology. So as tarike ke questions aate the. Iske alawa bhai kafi important question jo aapko dhyan mein rakhna hai, that one thing is often been asked is like what are the different types of you know chronological order in which the research can be put into you know into a proper format. Like this was that is you have to finding a problem, then you have to find is like you have the proper hypothesis, then you do some kind of literature review, then you do resource design, then data collection, data analysis, and then you come up to some kind of conclusion. So all those things, most of the times, these questions are asked arranged in chronological order. Iske alawa hypothesis ka bhi jo hai conclusion se kya relation hai. Agar aapka alternate hypothesis ban raha hai ya null hypothesis ban raha hai, to usko usme aapko kaise respond karna hai. So these are the questions that you can easily you know grasp while having an in-depth knowledge about you know research aptitude. Which is even I would like to put very key emphasis, like Shubham is काफ़ी क्लियरली एंड काफ़ी स्ट्रक्चर्ड वे में समझाते हैं.
लाइक आई वॉज अटेंडिंग वन ऑफ हिज लेक्चर एंड उसमें उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से फंडामेंटल अप्लाइड एक्शन यू नो इन सब चीज़ों के बारे में बात करा है. इसके अलावा डिफरेंट टाइप्स ऑफ वेरिएबल्स के बारे में भी अगर आप उनके लेक्चर्स को गौर कीजिएगा तो उसमें काफ़ी क्लियरली डिफाइंड है कि किस तरीके से अलग अलग टाइप ऑफ वेरिएबल्स का रोल होता है इसमें. दिस इज वन ऑफ हिज लेक्चर दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. डिफरेंट टाइप्स ऑफ टेस्ट जी स्क्वायर टेस्ट एफ टेस्ट टी टेस्ट इससे क्वेश्चन हमेशा बनते हैं. तो डिफरेंट टाइप्स ऑफ टेस्टिंग भी आपको ध्यान में रखना है. सो फॉलो योर मेंटर यू नो हैव अ लीप ऑफ फेथ ऑन इट. उनके कोर्स स्ट्रक्चर या रिसर्च डिजाइन इस तरीके से बनाए गए हैं कि दैट यू हैव अ बेटर शॉट व्हाइल अटेम्प्टिंग दोज क्वेश्चंस. बिकॉज सी वन थिंग आई ऑलवेज कीप ऑन एम्फसाइजिंग दैट इवन शुभम सर ऑलवेज मेंशन इन हिज लेक्चर दैट द फॉर्मेट ऑफ द एनटीए नेट इज लाइक इट्स वेरी ऑब्जेक्टिव एंड इट्स वेरी एनालिटिकल. बट एट द सेम टाइम वन थिंग दैट यू हैव टू कीप इन माइंड इज दैट most of the times what the student do as a mistake is that they study it from a subjective point of view, and that was the biggest you know gap that you get from while preparing for your NET examination at the same time while attempting those questions, because you can't crack an objective based question with a subjective aptitude. So yahan pe you know Shubham sir ne kafi help kara hai because he structure all those topics in a very pinpoint manner ki questions agar options mein aise aate hain, because most of the times Shubham sir have clearly mentioned that aapke options kafi aapke similar honge. So it is not the questions that make you different or make it very difficult. It is the options that make the question very difficult. अगर चार काफी similar अगर आपके options आ रहे हैं तो उसमें आप कैसे attempt करोगे that creates a bigger difference. इसके अलावा एक चीज़ और जो आपको ध्यान में रखना है that अगर हम questions को अगर देख रहे हैं या initial questions को जब attempt कर रहे हैं one thing that I can you know literally say after clearing so many set examinations 15 to be very precise. तो मैं आपको एक चीज़ हमेशा बोलूँगा कि दैट नेवर ऑलवेज स्टार्ट फ्रॉम यू नो द इनिशियल और फ्रॉम द बैक, बिकॉज मोस्ट ऑफ द टाइम्स द इंटेंशन ऑफ द टीचर इज सच अ वे दैट इनिशियल के 5 to 7 क्वेश्चंस एंड लास्ट के 5 to 7 क्वेश्चंस वो टफ ही आते हैं. सो शुभम सर है क्लियरली मेंशन इन वन ऑफ दिस लेक्चर दैट ऑलवेज स्टार्ट फ्रॉम योर यू नो स्ट्रॉन्गेस्ट पॉइंट बिकॉज और ये ईच स्टूडेंट फ्रॉम इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल वेरी करता है. किसी की डी आई अच्छी होगी, किसी की इंडियन लॉजिक अच्छी होगी, किसी की पीपल डेवलपमेंट एनवायरमेंट अच्छी होगी, एट द सेम टाइम किसी की you know teaching aptitude and research aptitude also be. So always mark your important strength, do a SWOT analysis and then approach those questions. Coming to the next thing, then if we come to the logical reasoning or mathematical aptitude, usko kaise attempt karna hai, isko leke kafi bachcho ko confusion rehti hai because math kafi zyada kahin bhari hai, aisa kuch bhi nahi hota hai. Math kafi simple rehta hai prior to the condition that you know those concepts very clearly. जैसे ज़्यादा टाइम जो क्वेश्चन जो आते हैं वो इस तरीके से पूछे जाते हैं कि लीनियर ऑर्डर में आप अरेंज कीजिए और नंबर सीरीज के क्वेश्चन होते हैं, और क्वेश्चन जो ज़्यादातर आते हैं वो प्रॉफिट लॉस ये सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं विच इज़ वेरी प्रीटी बेसिक वन. लाइक इफ समवन यू नो सेल एन आर्टिकल एट 25% लॉस देन सेल एन आर्टिकल एट 20% प्रॉफिट एंड वॉट इज द एक्चुअल प्रिंसिपल अमाउंट ऑफ दैट प्रोडक्ट. तो इस तरीके के क्वेश्चन आते जाते हैं विच इज़ वेरी बेसिक एंड विच यू कैन ईजिली अटेम्प्ट इन दोज क्वेश्चन इफ यू हैव a clear understanding of your base knowledge of the mathematical aptitude. However, कुछ चीज़ें हैं जो NTA ने recently include की है, that is obviously Indian logic. Indian logic एक काफ़ी you know vast area है जो आपको cover करना होगा. Indian logic में आपको अनुपलब्धि, फिर अर्थपत्ति और इस तरीके के अलग अलग जो है उपमान, हेतुवास, इस तरीके की चीज़ें जो काफ़ी you know recent trend में है. For that you know I'll suggest you go through the Indian logical philosophy. You don't have to do the entire research on that. Just have a brief glimpse of about Indian philosophical approach. And Indian philosophy maybe आपको Vedic philosophy पे नहीं जानी है. Rather you have to how in our Indian philosophy, in our Indian ancient text, how from the very beginning we have our analytical frame of mind, जहाँ पे हम चीज़ों को logically way में arrange करते हैं. इसी सारी चीज़ को अगर if I go to further deep in, से फ्रांसिस बेकन थे एंड उन्होंने जो है बाद में इस चीज़ों को रैशनली जो है 15th एंड लेटर 16th सेंचुरी में जो है इनकलकेट किया, जिसे हम आज के दौर पे करेंट पर्सपेक्टिव में इंडियन लॉजिक को तौर पे देखा जाता है. बट यू नो वन थिंग दैट यू हैव टू क्लियरली कीप इन माइंड दैट इंडियन लॉजिक में काफ़ी क्वेश्चन काफ़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड होते हैं. सो इवन इफ यू नो द वेरी बेसिक्स ऑफ दोज इंडियन लॉजिक यू कैन ईजिली अटेम्प्ट दोज क्वेश्चन एंड दीज टाइप ऑफ क्वेश्चन आर 2 to 3 इन नंबर्स. सो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. देन कम टू द डीआई में बच्चे ज़्यादातर बच्चे बहुत जल्दी घबरा जाते हैं कि मतलब वो पेपर देखे नहीं और कह रहे हैं कि ये तो मेरे से नहीं होगा. ऐसा नहीं करना है. मोस्ट ऑफ द टाइम द डीआई में क्वेश्चंस परसेंटेज बेस या रेशियो एंड प्रोपोर्शन के क्वेश्चन आते हैं एंड विच इज़ वेरी बेसिक. हाउएवर देर आर फ्यू टाइम्स वेन इन द नेट एंड इन द सेट एग्जामिनेशन वो क्वेश्चन थोड़े लेंदी हो सकते हैं. बट वन ऑफ द बेनिफिट ऑफ अटेम्प्टिंग द डीआई इज दैट इफ यू सॉल्व द बेसिक आउटलेट ऑफ डीआई
कि अगर आप उसमें जो है उसका लेट्स से इफ इफ देयर इज अ हिस्टोग्राम वेयर द नंबर ऑफ पास परसेंटेज ऑफ स्टूडेंट पर ईयर, तो इफ यू आर एबल टू कैलकुलेट द टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट, टोटल पास परसेंटेज ऑफ स्टूडेंट, टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट हुआ फेल, देन बाय डिफॉल्ट 2 to 3 क्वेश्चन आर डायरेक्टली आपने सॉल्व कर दिया है वहीं पे, बिकॉज उसके बाद आपको माइन्यूट कैलकुलेशन करना होगा. सो इनिशियल इफॉर्ट सारा लगता है, बट इन द आउटकम इन द लॉन्ग रन वो बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग नहीं होता है. वन थिंग आई कैन से, दोज हु हैव अ वेरी वीक मैथमेटिकल एंड रीजनिंग एप्टीट्यूड, नेवर अटेम्प्ट विद अ DI. आप उसे बहुत अंतिम में भी नहीं रखिएगा, रादर कीप इट इन बिटवीन ऑफ ऑल दोज थिंग्स, जहाँ पे आपको लगे कि यू हैव ऑलरेडी अटेम्प्टेड इनफ क्वेश्चंस फ्रॉम पेपर वन, नाउ यू कैन अटेम्प्ट दैट. बट कभी भी लास्ट मोमेंट या इनिशियल मोमेंट में मत रखिएगा. लास्ट मोमेंट में रखिएगा तो आप पैनिक कर जाओगे, आपसे क्वेश्चंस अटेम्प्ट नहीं हो पाएंगे. इनिशियल में रखोगे तो आपका मोरल डिमोरलाइज हो जाएगा कि आपके तो इनिशियल क्वेश्चंस ही नहीं बने. सो ऑलवेज कीप दैट इन बिटवीन, इन द मिडल ऑफ दोज ब्रैकेट. कमिंग टू द नेक्स्ट थिंग, अगर इस चीज़ों को हमें आगे बढ़ना है, इसके अलावा अगर हम बात करें पीपल डेवलपमेंट एनवायरनमेंट के, ऑब्वियसली इट्स अ वेरी वास्ट टॉपिक. इवन व्हेन आई वाज कंसल्टिंग सुमन, सो आई वाज लाइक वर्ल्ड की पीपल डेवलपमेंट एनवायरनमेंट को कवर कैसे किया जाए, बिकॉज यू नो इवन इफ यू स्टार्ट फ्रॉम सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स, तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स से अगर हम स्टार्ट कर रहे हैं, देन देयर आर 17 SDG गोल्स. देन उसके बाद हम अलग अलग चीज़ों पर बात करें, बीट ऑन डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्रोटोकॉल्स एंड कन्वेंशन. अगर हम बहुत बेसिक से स्टार्ट करें, दैट इज रामसर कन्वेंशन. तो रामसर कन्वेंशन से अगर हम स्टार्ट कर रहे हैं, देन हम अर्थ समिट, रियो समिट, क्योटो प्रोटोकॉल, एंड देन वी आर मूविंग टू द UNFCCC, पेरिस एग्रीमेंट, इन सब चीज़ों की बात करेंगे. आपको कुछ चीज़ बहुत अच्छे से ध्यान में रखना है, जो शुभम सर ने अपने एक लेक्चर में भी बताया था, कि ऑलवेज कीप इन माइंड व्हेन इट वाज फ्रेम्ड एंड व्हेन इट वाज इम्प्लीमेंटेड, एंड 3 to 5 बेसिक पॉइंट्स. जैसे उसमें आपको ध्यान में रखना है कि अगर आपको इंडिजिनस स्पीसीज पे कौन सा प्रोटोकॉल्स बना हुआ है, क्रॉस बाउंड्री जो है पॉइजनस वाटर के सर्कुलेशन पे किस तरीके का बना हुआ है, UNFCCC के 3 बेसिक आउटलेट्स क्या बनाए गए हैं, यूनाइटेड नेशन एनवायरमेंट प्रोग्राम किस चीज़ों पर काम करता है, इन सब की बेसिक आउटलेट्स आपको ध्यान में रखना होगा. इसके अलावा रीसेंट रन्स में किस तरीके के क्वेश्चन आ रहे हैं, जैसे कि बहुत बेसिक क्वेश्चन अगर मैं बात करूँ कि नॉर्थ ईस्ट सेट, व्हेन आई वाज अटेम्प्टिंग दैट क्वेश्चन, वन क्वेश्चन वाज वेरी सिंपल, लाइक हु इज एसोसिएटेड विद द चिपको मूवमेंट, दैट इज वन ऑफ द थिंग. ये तो काफ़ी सिंपल है. इसके अलावा अगर हम और डीप में जाएँ, देन ऑब्वियसली आता था कि जो रामसर्स के जो न्यू साइट्स इंडिया में जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इंक्लूड करा है, वो कौन कौन से हैं. कुछ क्वेश्चंस होते हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट कि सॉल्ट वाटर लेक जो है कहाँ पे है, लोक लेक कहाँ पे है. सो दिस काइंड ऑफ वेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चंस ये भी आते हैं. ऑब्वियसली देयर आर फ्यू क्वेश्चंस दैट यू विल नॉट एबल टू अटेम्प्ट, वो चीज़ तो होता ही है, बट अगेन कुछ क्वेश्चंस हैं जो कि अगर आपको आ रहे हैं तो बिकॉज इट विल नॉट कंज्यूम योर टाइम, अगर आ रहा होगा तो विद इन 5 seconds यू विल बी अटेम्प्टिंग दोज क्वेश्चंस एंड मूव टू द नेक्स्ट वन. इसके अलावा एक चीज़ और जो आपको ध्यान में रखना है कि व्हेनेवर यू आर ट्राइंग टू अटेंड फॉर द इंपॉर्टेंट कन्वेंशन एंड प्रोटोकॉल, बीट क्योटो, बीट अर्थ समिट, बीट रियो समिट, और बीट लाइक UNFCCC और पेरिस एग्रीमेंट और किगाली प्रोटोकॉल और सम अदर्स इंपॉर्टेंट कन्वेंशन एंड प्रोटोकॉल, आपको एक चीज़ ध्यान में रखना है कि इनका मूलभूत ढांचा किस आधार पर बनाया गया है. लाइक UNFCCC के बारे में बात करें तो वो किस आधार पर बनाया गया था, अगर हम लोग किगाली प्रोटोकॉल को बात कर रहे हैं तो वो किस आधार पे उनका स्ट्रक्चर डिज़ाइन किया गया, उनकी मेन ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, किस तरीके से किए जाएंगे. इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट है कि व्हाट आर द इंपॉर्टेंट गैस दैट आर इंक्लूडेड एज कंसिडर टू बी कंटेजियस, जैसे उसमें CO2, CH मीथेन आ जाता है, फिर आपको सल्फर डाइऑक्साइड आ जाता है. इस तरीके के इंपॉर्टेंट कन्वेंशन में पॉइजनस गैसेस के बारे में भी दिखा गया है. बहुत रिसेंटली मैंने महाराष्ट्र से जब अटेम्प्ट करा था तो मैंने उसमें देखा कि एक क्वेश्चन काफ़ी बेसिक आए थे कि टिल व्हाट डेसिबल ऑफ साउंड गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने रखा है कि दैट शुड बी द थ्रेशोल्ड लेवल फॉर कंसिडर टू बी द ऑप्टिमम लेवल फॉर कंसिडर टू बी अ नॉइज पॉल्यूशन. मतलब कितने डेसिबल पे हम मान के चलें कि इतने पे नॉइज पॉल्यूशन होता है. 55, 65, 75, 85 इस तरीके से अलग अलग ऑप्शन थे. तो आपको इस तरीके की चीज़ भी ध्यान में रखना है. इसके अलावा रिसेंट ट्रेंड्स में जो पीपल डेवलपमेंट एनवायरमेंट में हो रहा है, थोड़ा थोड़ा अगर इफ़ यू हैव लाइक टाइम एंड एम्पल अमाउंट ऑफ एनर्जी लेफ्ट इन यू, देन गो फॉर द ह्यूमन एंड इकोनॉमिक ज्योग्राफी. ह्यूमन ज्योग्राफी काफ़ी इंपॉर्टेंट इसलिए होता है बिकॉज मोस्ट ऑफ टाइम जो सेटलमेंट से भी कभी कभी क्वेश्चन आ जाते हैं, तो सेटलमेंट के क्वेश्चन आप इजिली अटेम्प्ट कर सकते हैं. वन थिंग दैट आई कैन टेल इट फ्रॉम माई पर्सनल एक्सपीरियंस इज दैट मोस्ट ऑफ द टाइम जो सेट में जो क्वेश्चन होते हैं उसमें 5 to 7 क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो स्टेट स्पेसिफिक ज़्यादा होते हैं. उस स्टेट स्पेसिफिक क्वेश्चन को आप कैसे अटेम्प्ट कीजिएगा कि ज़्यादा टाइम, जैसे इफ़ यू आर अटेम्प्टिंग फॉर आंध्रा सेट और फॉर तमिलनाडु सेट और फॉर महाराष्ट्र सेट और नॉर्थ ईस्ट सेट, ज़्यादा टाइम जो नॉर्थ ईस्ट में क्वेश्चंस आए थे वो फॉरेस्ट कवर से आए थे,
उसके अलावा जो उनके लोकल ट्राइबल मूवमेंट्स थे फॉरेस्ट को लेके, तो उनका कुछ ना कुछ कनेक्शन एनवायरनमेंट से रिलेटेड ज़रूर होगा या उस टॉपिक से रिलेटेड ज़रूर होगा। तो आपको ये भी ध्यान में रखना है कि उस लोकल स्टेट के क्या इंपॉर्टेंट मूवमेंट्स थे जो आपको उस पर्टिकुलर टॉपिक से कोरिलेट कर रहे हैं। जैसे इफ यू टॉक अबाउट पीपल डेवलपमेंट एनवायरनमेंट, तो उसमें जो है किस तरीके के मूवमेंट्स किए गए थे टू प्रिजर्व द फ्लोरा एंड फौना ऑफ द नॉर्थ ईस्टर्न फॉरेस्ट एरिया, इस तरीके के क्वेश्चंस आपको ध्यान में रखने हैं। इफ यू टॉक अबाउट आईसीटी, आईसीटी के लिए आई से इट्स अ वेरी इजी एंड वेरी स्कोरिंग टॉपिक। यू ऑलवेज नो द कन्वर्जन थिंग्स दैट इज फ्रॉम बाइनरी डेसिमल और फ्रॉम हेक्साडेसिमल और फ्रॉम ऑक्टा, यू नो डेसिमल, यू ऑलवेज हैव टू नो दैट, वो आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा आपको स्टोरेज यूनिट ध्यान में रखना है। लाइक व्हेन आई वाज अटेम्प्टिंग वन ऑफ द सेट एग्जामिनेशंस, एक क्वेश्चन बहुत सिंपल आया था कि व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन एचडीडी, यू नो हार्ड डिस्क ड्राइव एंड सॉलिड स्टेट ड्राइव। तो उस तरीके के क्वेश्चंस को भी आपको ध्यान में रखना है कि विच वन इज मोर फास्टर, उसका इंपॉर्टेंस कैसे, और फास्टर है तो कैसे। तो इस तरीके के क्वेश्चंस भी कभी कभार आते हैं। इसके अलावा स्टोरेज यूनिट तो आपको जरूर ही ध्यान में रखना है। ज़्यादातर बच्चे क्या करते हैं कि किलो, मेगाबाइट, यू नो जीगाबाइट, टेराबाइट तक तो याद करते हैं, उसके बाद पेटा, योटा, ये पेटाबाइट, योटाबाइट, इस तरीके का भी आता है टेराबाइट। तो उसको कैसे ध्यान में रखना है, उसको भी क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में आफ्टर टेराबाइट कैसे अरेंज करना है, वो आपको ध्यान में रखना है। आईसीटी में कुछ क्वेश्चंस वीपीएन से भी आते हैं, कुछ स्मॉल एब्रिविएशंस जो आपके रीसेंट फ्रेंड में नहीं पूछे गए हैं उससे भी काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं। अगर हम रीसेंट फ्रेंड्स की बात करें देन ऑब्वियसली कुछ क्वेश्चंस वीपीएन से रिलेटेड रहते हैं, वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क से रिलेटेड रहते हैं। इसके अलावा कुछ क्वेश्चंस आपको ध्यान में रखने होंगे जो आपको काफ़ी आएंगे रिलेटेड टू, यू नो इफ यू टॉक अबाउट ब्रीफ, जैसे TCP/IP का फुल फॉर्म, और इफ यू टॉक अबाउट सम अदर थिंग दैट इज, जैसे बहुत बेसिक में मैं आसान में समझा, व्हाट इज HTML, तो हाइपरटेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, उसमें तो HTML का काम क्या है, जैसे हम लोग अक्सर HTML बोलते थे बट HTML का काम क्या है, HTTP का काम क्या है, उसमें URL को यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर क्या काम करता है। तो नॉट जस्ट रीड द एब्रिविएशन, वो तो कोई भी याद कर लेगा, इसके अलावा उस एब्रिविएशन का क्या यूज़ होता है वो भी आपको ध्यान में रखना है कि दैट व्हेन यू आर अटेम्प्टिंग फॉर द ICT पेपर्स, कि उसके बारे में तो आप थोड़ा बहुत, लेट्स से इवन फॉर द वन पैराग्राफ, आप उसको ज़रूर पढ़ लीजिए कि वो किस तरीके के क्वेश्चंस पूछते हैं वहाँ पे। दीज आर द बेसिक आउटलेट्स के, जिस तरीके से अगर आप टीचिंग रिसर्च पी या लॉजिकल रीजनिंग DI पीपल डेवलपमेंट एनवायरनमेंट ICT को आप कवर कर रहे हो। सबसे इंपॉर्टेंट एक होता है कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन में ऑब्वियसली आपको शुभम सर ने काफ़ी अच्छे से बताया कि ऑलवेज गो टू द डिफरेंट थ्योरीज एंड द मॉडल्स ऑफ कम्युनिकेशन, लाइक वर्टिकल कम्युनिकेशन, हॉरिजॉन्टल कम्युनिकेशन। एट द सेम टाइम आपको कुछ कुछ थ्योरीज जो कम्युनिकेशन पे बेस्ड है कि लाइक इफ़ यू टॉक अबाउट व्हाट इज कम्युनिकेशन, देन ऑब्वियसली उसमें एक सेंडर होता है, रिसीवर होता है, एक मीडियम होता है, चैनल होता है, एंड उसमें एक्सटर्नल लॉयज ये सब होता है। तो आपको ये ध्यान में बेसिक रखना है। इसके अलावा देर आर फ्यू थ्योरीज जिसमें बताया गया कि किसमें सेंटर ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, किसमें मीडियम ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, किसमें मैसेज ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो उस थ्योरीज को भी आपको पढ़ना है। कम्युनिकेशन में ऑब्वियसली बैरियर्स ऑफ कम्युनिकेशन आपको ध्यान में रखना है। उसके बाद आपको ये भी ध्यान रखना है कि कुछ क्वेश्चन जो होते हैं वो कम्युनिकेशन एंड ICT से का एक तरीके का मिक्सचर होता है, तो ये जो इंटरडिसिप्लिनरी टाइप के होते हैं वो भी क्वेश्चन बन सकते हैं। एक काफ़ी रीसेंट फंड जो चला है क्वेश्चन में वो होता है कि यूज़ ऑफ ICT इन यू नो टीचिंग एप्टीट्यूड। यूज़ ऑफ ICT इन टीचिंग एप्टीट्यूड क्या है, ये आपको देखना है कि जितने भी रीसेंट सैटेलाइट्स जैसे EDUSAT ये सब जो लॉन्च किया गया है, या ज्ञानवाणी क्या है, क्या इसके अलावा से जिस तरीके से अलग अलग एजुकेशनल यू नो चैनल्स जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा चलाए गए हैं, या डिफरेंट सैटेलाइट जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बेसिकली इसके लिए काम किया, NPTEL क्या है, इस तरीके लेके CEC क्या है, तो इस तरीके की चीज़ों को भी आपको ध्यान रखना है। सो यूज़ ऑफ ICT इन टीचिंग एप्टीट्यूड ये ध्यान में रखना है। इसके अलावा एक अक्सर रिसेंट ट्रेंड में आता है टाइप्स ऑफ फॉर्मेटिंग ऑफ रिसर्च, जैसे देर आर फ्यू क्वेश्चन दैट हैव बीन आस्क्ड व्हाट इज MLA APA फॉर्मेट, मॉडर्न लैंग्वेज एसोसिएशन एंड अमेरिकन साइकोलॉजिकल एसोसिएशन। इसके अलावा तीन चार और फॉर्मेट होते हैं, शिकागो फॉर्मेट एंड देर आर फ्यू अदर्स, बट मूलतः MLA एंड APA को ही फॉलो किया जाता है। तो MLA एंड APA को अरेंज करने के लिए भी दिया जाता है कि वॉट इज एन MLA, आई गिव यू वेरी ब्रीफ अबाउट इट। ज़्यादा टाइम क्या होता है कि राइटर्स का सरनेम, देन द फर्स्ट नेम, एंड देन वो मूव टू द फॉर द अदर थिंग्स लाइक डेट ऑफ पब्लिकेशन, कहाँ वो पब्लिश हुआ है, पब्लिशिंग हाउस क्या है, इस तरीके के फॉर दिस। तो वो आपको MLA APA में मतलब चार ऑप्शन दे देंगे और बोलेंगे चूज द एप्रोप्रिएट वन विच बेस्ट सर्व्स द MLA और द APA फॉर्मेट, तो ऑलवेज गो फॉर दैट। कुछ क्वेश्चन जो ऑब्वियसली आपको ध्यान में रखने हैं वो होते हैं कि इट्स मोर लाइक अ मिक्सचर ऑफ assertion एंड रीजन। इसमें काफ़ी दिक्कत होता है बिकॉज assertion एंड रीजन में ज़्यादातर बच्चे क्या देखते हैं, जो आपको assertion दिया रहता है या जो जैसे उन पे जो बेस कंक्लूजन रहते हैं उसमें वो correlation नहीं ढूंढ पाते हैं। इससे आई से फॉलो द शुभम सर स्ट्रैटेजी बिकॉज वो अक्सर बताते हैं कि इसको या तो आप तीन तरीके से कर सकते हो। सबसे पहले वेन डायग्राम से आप कर लीजिए,
वो भी नहीं आता है, कोई बात नहीं. ऑलवेज कीप इन माइंड, बच्चे ज़्यादातर गलती क्या करते हैं, जो assertion में जो स्टेटमेंट दिए रहते हैं उसको एक्चुअल लाइफ से कनेक्ट करने लगते हैं. दैट इज द यू नो बिगेस्ट मिस्टेक दैट यू डू. ऑलवेज कीप इन माइंड वॉट एवर बीन आस्क्ड इनटू द assertion टॉपिक, आपको वो चीज़ ही सत्य मान के चलनी है. एंड उस पर जो कंक्लूजन आया हुआ है और उस कंक्लूजन के बेस पे जो चार ऑप्शन दिए गए हैं वो आपको जरूर मतलब इंडिविजुअल पॉइंट में रखना है. सो स्केप ऑल दोज की लेट्स से रोड इज अ रोज इज पिंक इन कलर एंड ऑल पिंक्स आर बर्ड. तो इस तरीके के अगर क्वेश्चन आ रहे हैं तो अगर दो assertions इस तरीके से आए हुए हैं और उसके ऑप्शन इसी के इर्द-गिर्द घूम रहे हैं तो आपको वो दो स्टेटमेंट को सत्य रखना है कि वो स्टेटमेंट्स क्या है, उस तरीके से आपको ध्यान में रखना है. कमिंग टू दोज assertions टॉपिक, इसके अलावा उस assertions को आपको ध्यान में रखना है कि वो assertions किस तरीके के क्वेश्चंस में आ रहे हैं. इसके अलावा वन मोर थिंग दैट यू हैव टू कीप इन माइंड कि एक क्वेश्चन जो काफ़ी इंपॉर्टेंट आते हैं वो स्क्वायर ऑफ अपोजिशन टेक्निक के आते हैं. स्क्वायर ऑफ अपोजिशन टेक्निक में बेसिकली होता है कॉन्ट्राडिक्टरी कॉन्ट्रोडिक्टी, इसमें बच्चे समझ नहीं पाते हैं और वो तुक्का मार के आते हैं. नेवर गो फॉर दैट. स्क्वायर ऑफ अपोजिशन का क्लियर अंडरस्टैंडिंग आपको होना चाहिए बिकॉज इट्स वेरी ईजी. आपको वो बेसिकली यू नो सम एंड नन के फॉर्म में जो क्वेश्चंस आते हैं वो आपको बहुत इजीली डायग्राम में, अगर आप स्क्वायर ऑफ पोजीशन के डायग्राम को अगर आप समझ पा रहे हो देन यू कैन इजीली अटेम्प्ट दोस क्वेश्चंस. तो वो किस तरीके के क्वेश्चंस बनेंगे वो आपको ध्यान में रखना है. एंड इफ यू फॉलो सिंपल स्ट्रैटेजी कि किस तरीके से आपको स्ट्रेस सिस्टमेटिकली अरेंज करना है देन यू कैन इजीली अटेम्प्ट ऑल दोस क्वेश्चंस इन अ वेरी क्रोनोलॉजिकल मैनर. फ्यू थिंग्स इन अ लास्ट मिनट यू नो सिंस द एग्जाम्स आर अप्रोचिंग वेरी न्यू, व्हाट यू कैन डू इज दैट Never go for reading for the new topics because new topics जब आप पढ़िएगा उसमें आप panic कीजिए and it will create further more chaos. So what you can do is that just have faith on your strategy, have faith on your mentor, have faith on Subhash's study materials and his teaching technique. और systematically revision ज़रूर कीजिए because revision is a very key aspect. आप अगर आगे उसको पढ़ रहे हो बट उस चीज़ों को अगर आप arrange नहीं कर पा रहे हो या उसको आप systematically अगर revision या memorize नहीं कर पा रहे हो then it's a different thing. Understanding a topic is a different thing and using those concepts while attempting those questions in an examination is a completely different thing. So, आपको उस questions को आना भी चाहिए कि जब आप questions attempt कर रहे हो तो वो questions के clear concept आप exam में implement कर पाएं. So, always go to the revision aspect. If you say about my thing, I'll follow a very simple technique that if I'm studying for let's say 7 to 8 hours, I intentionally give at least 2 to 2.5 hours to the revision aspect, which I consider as a 0 hour, which means मैंने उसमें कुछ नया नहीं पढ़ा है, 2-2.5 घंटे मैंने बस रिवीजन करा है एंड देन आई मूव टू द फर्दर वंस. इसके अलावा जो आपको ध्यान रखना है मॉक्स आपको हमेशा लगा के रखना है. मॉक्स में बेसिकली दिक्कत क्या होती है कि मॉक्स में वेन एवर यू आर ट्राइंग टू अटेम्प्ट दोस पेपर बच्चे क्या करते हैं कि एकदम फाइनल में जाके जब पूरा उनका पूरा पेपर वन कंप्लीट हो जाता है तब वो मॉक्स लगाना स्टार्ट करते हैं. ये आई विल से डोंट डू दैट. स्टार्ट अप्लाइंग फॉर मॉक्स व्हेन वन ऑफ योर टॉपिक इज कवर्ड, लेट्स से योर टीचिंग एप्टीट्यूड इज ओवर. तो जब टीचिंग एप्टीट्यूड आपका खत्म हो चुका है उससे रिलेटेड क्वेश्चंस आप अटेम्प्ट करना स्टार्ट कर दीजिए. आपका रिसर्च खत्म हो गया, रिसर्च के क्वेश्चंस आप अटेम्प्ट करना स्टार्ट कर दीजिए. इन द सेम वे यू कैन अप्लाई टू द डीआई लॉजिकल पीपल डेवलपमेंट नॉर्मल कम्युनिकेशन, इस तरीके के क्वेश्चंस आप इजीली बना सकते हैं. इसके अलावा वन थिंग दैट यू हैव टू कीप इन माइंड कि ज़्यादातर बच्चे क्या करते हैं वो पेपर वन को बहुत सीरियसली नहीं लेते हैं. लेट मी गिव यू अ वेरी यू नो ब्रीफ स्टेटमेंट अबाउट कि पेपर वन कितना इंपॉर्टेंट है. आई एम टेलिंग इट फ्रॉम माई ओन एक्सपीरियंस. Let's say out of 150 questions, if you are scoring in the margin of out of 50, 35 to 37 question or 38 questions correct in paper 1. And even in your paper 2, if you are scoring, if you are talking about my field, that is English literature, so wahan pe kya hota hai? If you are scoring around 55 or 54, and if you have 37 to 38 correct in paper 1 and 55 in paper 2, you can easily clear it with safe margin. And if you push your paper above 40 out of 50 questions, which means more than 40 question correct out of 50, your JRF is in your own hand. So, वो चीज़ आप easily कर सकते हो. That is very easy to grab. So, ज़्यादातर बच्चे जो करते हैं वो paper one को last one month में पढ़ना start करते हैं. That you never do. It's a slowly and rigorous process जो आपको continuously पढ़ना होगा because आप एक महीने में it is not practical that you can crack those your entire syllabus for paper one. So with this, you can follow your strategy and don't panic. There are a few times, even in my preparation days, जब मुझे समझ में नहीं आता था and I was like कि इस सारे topics को कैसे cover किया जाए. But always move through a systematic approach. Make some sticky notes. Make those notes that you think hard to remember or hard to understand.
उसको आप क्या कीजिए कि वॉलपेपर पे आप स्टिक आउट कर सकते हो, एंड सो दैट विद ग्रेजुअल यू नो एनकाउंटर विद दैट नोट्स आप इवेंचुअली उसके आदि हो जाएंगे. जैसे ज़्यादातर टाइम रामसर साइट्स को याद करने में दिक्कत होती है, डोंट जस्ट मग इट अप इन अ सिंगल गो, जस्ट टेक द प्रिंट आउट ऑफ ऑल दोज रामसर साइट्स ऑफ इंडिया, स्टिक इट इन टू योर स्टडी रूम एंड आप ग्रेजुअली उसको देखिए एंड यू विल इवेंचुअली एबल टू क्रैक दोज पेपर. तो दिस इज द ब्रीफ इंट्रो एंड अबाउट ऑल दोज थिंग्स कि आप कैसे पेपर वन को अप्रोच कर सकते हैं. And if you follow your strategy very efficiently and very consistently, there will not be a very much major differences because net में ज़्यादातर time क्या होता है कि if you have an in-depth command of your paper one, तो वो कितने भी tough questions पूछेंगे आप उनको attempt अच्छे ही करके आओगे. But in paper two, the in AV, be it in commerce, be it on management, be it on history or be it on my subject in literature, the syllabus is very vast. तो उसको आपको cover करने में ज़्यादा समय लगता है. बट इफ़ यू टॉकिंग अबाउट पेपर वन, वो आपको बहुत ईजिली एक्सेसिबल हो सकता है अगर आपने थोड़ी अच्छे से एफोर्ट लगाए हो. तो दिस वॉज माई होल लेक्चर फॉर माई स्ट्रैटेजी फॉर पेपर वन एंड बिकॉज ऑफ दिस यू नो मेथडोलॉजी दैट आई केप फॉलोइंग एंड व्हेन आई वाज प्रिपेयरिंग फॉर माई यू नो सेट एग्जामिनेशंस, आई वॉज एबल टू क्लियर द रिसर्च एंट्रेंस टेस्ट फॉर PhD ऑफ 17 different यूनिवर्सिटीज एंड in those 17 different universities I was able to top in the research entrance test including Savitrabai Phule Pune University and Delhi Technical University as well as Jivaji University with all India rank 1. because you know jab bhi aap net nikalne ke baad bhi jab aap PhD ke liye jaoge to wo apna ek entrance test lete hain aur wahan pe bhi wo aapko same research based question dalenge to paper 1 se aap bhag nahi sakte. It will stick on to you for a longer period of time. So if you are planning for your pre-PhD entrance test also, it will, you know, give you a longer benefit in a more broader aspect. So always go for that. So never, you know, skip from all those things jo aapko nahi aa rahe. Have faith on your strategy and on your mentor. And eventually, at some point of time, you will click it and you will be able to implement those questions. Just don't panic and don't just get mangled up without having a proper strategy. Always have a daily routine. Kis tarike se karna hai. I was the biggest secret of cracking all those 17 universities research entrance tests and you know being on top of all those 17 you know universities you know us PhD entrance test mein maine itne acche se isliye score kara tha because mere paper 1 ke concepts kafi clear the and you know main agar apne bare mein baat karu I'm currently pursuing my PhD from Jawaharlal University. There I scored All India Rank 1 and in several other universities also, be it like Savitrabai Phule University or in some other university including DTU and including VSS UT that is in Burla, Odisha. So aise kitne out of 17 maine 11 universities mein top kiya just because I have a good command on paper 1. So paper 1 ko aapko dhyan mein rakhna hai and with this you'll be able to clear your NET, SET and GRF examination very efficiently. So with this I wrap up my lecture. Have a nice day.